عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا طعم أحدكم فسقطت لقمته من يده فليمت ما راب منها وليطعمها ولا يدعها للشيطان ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق يده فإن الرجل لا يدري في أي طعام بركة يبارك له فإن الشيطان يرصد الناس أو الإنسان على كل شيء حتى عند مطعمه أو طعامه ولا يرفع السحفة حتى يلأقها أو يلأقها فإن في آخر الطعام بركة. حضرین گرامی، کھانے پینے کے آداب سے متعلق ایک بہترین حدیث ہے، سلسلہ احادیث صحیحہ کی حدیث نمبر 1404. راوی حدیث حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، کہا کہ تم میں سے کوئی آدمی جب کھانا کھائے اور کھاتے کھاتے اس کے ہاتھ سے کوئی لقمہ کوئی دانہ گر جائے تو اس کو چاہیے کہ اس کو اٹھا لیں، اور اگر لگتا ہے کہ کچھ اس میں لگا ہے اس کو صاف کر لے، دھو لے اور اس کو کھا لے، اور اس کو شیطان کے لیے نہ چھوڑیں، شیطان کے لیے نہ چھوڑیں. ہم اور آپ کیا سوچتے ہیں، جو گر گیا ہے اس کو اٹھا کے کھانا یہ اچھا نہیں ہے، گر گیا اس کو پھینک دو. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے، نبی نے فرمایا جو گر گیا ہے اس کو اٹھاؤ، اٹھانے کے بعد اگر اس میں کچھ لگا ہے اس کو دھو لو، صاف کر لو اور کھا لو. لیکن ہمارے پاس دو مسئلے ہیں، ایک ہے فیشن اور دوسرا ہے کہ بڑپن. پہلی چیز فیشن ہے، جو گر گیا اس کو اٹھانا نہیں، یہ ہمارے پاس تصور ہے، اور دوسرا گر جانے کے بعد اٹھا کے کھا لیے تو لوگ کیا سوچیں گے، لوگ کیا سوچیں گے، رب ناراض ہو جائے گا، نبی کی سنت کے خلاف ہے. ہم یہ نہیں سوچتے ہیں لوگ کیا سوچیں گے، یہ سوچتے ہیں. نبی کا طریقہ یہ رہا کہ بھائی کھاتے کھاتے کچھ گر گیا تو اس کو اٹھا کے کھا لو. ہمارا حال یہ ہے کہ اپنے دسترخوان پہ جو کہ صاف ہے، ہمارا اپنا ٹیبل ہے جو صاف ہے، دسترخوان صاف ہے، اور کھاتے کھاتے کوئی دانہ گرا تو اس کو اٹھاتے نہیں ہے، اپنے دسترخوان پہ ہیں، دانہ گر گیا ہے اٹھا کے کھا لو، یہ کوئی گندا تھوڑی ہے. لوگ کیا بولتے ہیں، کھاتے کھاتے پانی جب پینے کی نوبت آتی ہے، پہلی بات تو کھاتے کھاتے پانی پینا یہ صحیح طریقہ نہیں ہے، میڈیکلی بھی صحیح نہیں ہے اور اسلامی اعتبار سے بھی، طب نبوی وغیرہ میں بھی یہ سب باتیں بتائی گئی ہیں کہ کھانے سے پہلے پانی پینا ہے، کھانے سے پہلے پانی پینا ہے. کھاتے کھاتے کھانے کے دور درمیان یا کھانے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے، حرام نہیں ہے، پی سکتے ہیں، لیکن یہ عادت اچھی نہیں ہے، ہیلتھ کے لیے اچھا نہیں ہے. کیونکہ جب آپ کھاتے ہیں نا، کھانے کی تیاری ہوتی ہے، تو ہمارے باڈی پیٹ کے اندر ایک طرح کے رطوبت یعنی مادہ، جو سائل مادہ یعنی کچھ لیکوئڈ کی طرح، وہ نکلتے ہیں کہ کھانا آ رہا کھانا آ رہا، انتظار میں رہتا ہے، اور یہ کھانا آنے کے بعد اس کو لے کر اس کو ہضم کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اگر اس کے ساتھ پانی بھی آ گیا تو اس کے اندر کی صلاحیت وہ ختم ہو جاتی ہے، یہ جو لیکوئڈ ہے اس کے اندر کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے، اور اس کے لیے جی ہاں انزائم کچھ کہہ رہے ہیں. تو یہ اچھی عادت نہیں ہے، میڈیکلی بھی پروفڈ ہے، بہت سارے ڈاکٹر بتاتے ہیں، آپ جانتے ہیں، آپ لوگ میرے سے زیادہ جانتے ہیں. تو اگر کیا ہوتا، کھاتے کھاتے جب پانی پیتے ہیں نا تو کیا کرتے ہیں، بائیں ہاتھ سے پیتے ہیں. عام طور سے اچھے اچھے لوگوں کو دیکھا گیا گلاس بائیں ہاتھ سے پیتے ہیں. کیوں؟ اگر اس سے پوچھا جائے
कि भाई क्यों, तो कहेंगे कि गंदा हो जाएगा, क्या गिलास गंदा हो जाएगा, तो आपके हाथ में गंदगी खा रहे हैं आप, माफ कीजिएगा आप इसको तो उंगली आगे हदीस आ रही, इसी हदीस में बात है कि उंगलियों को चाट लो, प्लेट को अच्छी तरह से साफ कर लो, चाट के खा लो, तो उंगलियों को चाट रहे तो क्या आप गंदगी चाट रहे क्या, नाउज़ुबिल्ला क्या गंदा हो जाएगा भाई। शेख बिन बाज कहते हैं कि सुन्नत रसूल को गंदा कर रहे हो उसकी फिक्र नहीं है, और गिलास गंदा थोड़ी होगा। वैसे तो आप बताओ कि गिलास जो खाते खाते रखते हैं बर्तन के साथ, उसको भी धोते कि नहीं धोते, बाद में वॉश बेसिन में लगा के डाल देते हैं, अरे भाई पकड़ो क्या गया, फिर धो लेना है। और दुख पर दुम्बल तो ये है, दर्द बालाए दर्द तो ये है कि दस्तरखान पे बैठे हैं और जो डिस्पोजिबल ग्लास हैं, ग्लास क्या है डिस्पोजिबल है, उसको भी बाएं हाथ से पकड़ते हैं, उसको तो फेंकना है, उसको तो फेंकना ही है, आप दाएं हाथ से पिया करो, कुछ आपको डाल लेना है दाएं हाथ का इस्तेमाल करो, सालन डालना, एक्स्ट्रा खाना डाल लेना, जो भी करना दाएं हाथ का, राइट हैंड का इस्तेमाल करो, ये होना चाहिए। एक तो हम जो गिर जाए उसको तो उठाते नहीं, जो गिर गया उठाना तो दूर की बात है, अल्लाह हिफाजत फरमाए कि शादी ब्याह के दावतों में इतना फजूल होता है, इतना जाये होता है खाना, गिर गया तो उठाना दूर की बात है, प्लेट में इतना सारा डाल लेते हैं, डाल लेने के बाद आखिर में बचा के चले जाते हैं, क्यों भाई, खाना आपका नहीं है मालूम है, लेकिन अल्लाह की नेमत तो जरूर है, ऐसा नहीं कि किसी का खाना मिला है तो ऐसे वेस्ट करो जाये करो, नहीं, खाना वेस्ट करते पानी, अल्लाह अकबर। अभी तो आजकल क्या हो गया है, बॉटल का पानी दे रहे हैं, चलो ठीक है भाई सहूलत है, पीने वालों को भी पिलाने वाले को सहूलत है, अब हाफ हाफ लीटर के बॉटल रखते हैं, आप जरा एक नज़र डाल के देखिए कि वो हाफ लीटर कितने लोग मुकम्मल पीते हैं, नहीं पीते, 200-250 ml है या कम से कम 300 ml है वो रखा करो कम से कम। अब वो सोचते क्या है भाई, इसका जो रेट है उसका भी वही रेट है, कम से कम चलो रेट आपका बराबर पड़े, फजूल खर्ची से बच जाएंगे ना, अल्लाह के पास जवाब देने से फजूल खर्ची से बच जाएंगे, जिसको एक्स्ट्रा चाहिए और एक ले लेंगे बॉटल, इतना पीता दो घट पीता है पूरा का पूरा बॉटल रहा, अल्लाह के पास जवाब देना पड़ेगा। खाने के सिलसिले में देखो, ये गिर जाए तो काक उठा के खा लो, देखो हदीस को कभी हमें नबी के ज़माने के एतबार से भी समझना है कि नबी के ज़माने में आम तौर से जो चीज़ें खाया करते थे वो सूखी चीज़ें होती थी, हाँ सूखी रोटियाँ, खजूर सूखे, ये वो गिर जाए तो उतना बड़ा मसला नहीं होता है। अब गीली चीज़ है, ऐसी चीज़ है जो गिर गई है और ऐसी जगह पर गिरी है कि उसको उठाकर फिर इस्तेमाल करना बहुत मुश्किल है, तो उसको छोड़ देने में कोई हर्ज नहीं है, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन इसको फैशन समझ के चाय पीते पीते आखिर में थोड़ा सा गिलास में बचा के छोड़ना है, है ना, और ना क्या है पूरा एकदम पी लिया चाट के सफा चाट करके, लोग क्या कहेंगे इतना लालची है, लालची नहीं है, नबी की सुन्नत है ये, आप दूसरों को मत देखो हमारा ये फैशन है, ले आखिर में थोड़ा सा बचा के छोड़ना है, जूस पियो आखिर में थोड़ा बचा देना है, पानी पियो आखिर में थोड़ा बचा देना है, चाय पियो आखिर में थोड़ा बचा के छोड़ना है, ये कौन सी अकलमंदी है, नबी तो कह रहा है साफ करके पिया करो, साफ करके पिया करो, साफ करके खाया करो, ऐसा नहीं है। कुछ लोगों के पास क्या ज़हनियत मालूम है, वो ये सोचते हैं कि भाई ये कुत्ते बिल्ली जानवरों का हक है आखिर में थोड़ा सा बचा के छोड़ देना, उनका हक तुम मार के खा जा रहे हो, अल्लाह ताला आपको उनके हक का ठीका नहीं दिया है, वो अल्लाह ताला लिया है जिम्मेदारी, अल्लाह उनको खिलाएगा, कैसे खिलाता देखो, जिन्नात के बारे में भी कहा कि तुम अगर बिस्मिल्लाह बोल के खाते हो, बिस्मिल्लाह बोल के खाने के बाद जो हड्डियां तुम फेंक देते हो, अल्लाह ताला उन्हीं हड्डियों में गोश्त लगा देता है और फिर वो जिन्नात खाते हैं, जानवरों को भी अल्लाह ताला उसमें गिज़ा देगा, तुम्हारा जितना हिस्सा है तुम्हारी गिज़ाइयत है सब खा लो, शर्त है कि बिस्मिल्लाह बोल के खाओ, बिस्मिल्लाह बोल के नहीं खाए वो हड्डी के साथ गोश्त भी छोड़ दोगे तो भी जिन्नात को नहीं मिलता है, वो बिस्मिल्लाह की बरकत है, ये बिस्मिल्लाह की बरकत है,
ये नहीं कि भाई उनके लिए छोड़ दो, उनके लिए रख दो, नहीं। अल्लाह ने आपको उनके जिम्मेदार नहीं बनाया है, आपको कहा गया आपकी जितनी जरूरत है उतने रख लिया करें, और बहुत ज्यादा खाने से भी परहेज और गुरेज करें। बहुत ज्यादा खाना भी बहुत मुफीद नहीं है। देखो, आदमी नहीं खाने से नहीं मरता है, खाकर कभी मर जाता है, ऐसा खा लिया उसके बाद परेशान रहता है। इसलिए खाने पीने में आदमी को बहुत एहतियात से काम लेना चाहिए। नबी ने फरमाया कि देखो, चंद लुकमे जिससे तुम्हारी पीठ सीधे रहें, ये तुम्हारे लिए काफ़ी है, ये तुम्हारे लिए काफ़ी है। आदमी ज़्यादा खाकर ही बीमार पड़ता है, कम खाने वाला खाने की वजह से बीमार नहीं पड़ता है, याद रखो। तो खाने पीने में नबी ने यह फरमाया। दूसरी बात यह कही, वला यमस यदहु बिलमंदील, और हाथ को रुमाल से, करचिप से, दस्ती से ना पोछे, जब तक हत्ता युलिका यदा, हाथ को अच्छी तरह से चाट के खा ना ले। अब इसमें क्या हो गया, टिशू आते ही हाथ में लगा हुआ, टिशू से पोछ दिए, फेंक दिए, पहले आप अच्छी तरह से साफ कर लो। एक तो सुन्नत रसूल पर अमल, दूसरा फायदा क्या होगा, आप चूसोगे ना तो आपके उंगलियों के पोरों से, उंगलियों के बीच में जो छेद है उसमें से और जबान से एक रुतुबत निकलती है, एक उसमें से लिक्विड निकलता है जो हाजिमे के लिए मुफीद है, हाजिमे के लिए मुफीद है। देखो नबी की सुन्नत, इसलिए बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मेडिकल साइंस द चेंज नेम ऑफ मोहम्मद सुन्ना, मेडिकल साइंस इज द चेंज नेम ऑफ मोहम्मद सुन्ना। मोहम्मद सुन्ना को मेडिकल साइंस बना दिया, ये भी हो सकता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देखो हर सुन्नत में खैर है, और मेडिकली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसान की सेहत के लिए भी आए थे, और इंसान की जिस्म के लिए, रूह के लिए, हर एक के लिए का अच्छी तरह से चाट लो, उसके बाद कपड़े से या मंदिर से यानी टिश्यू से पोछना तो पोछ लो, लेकिन पहले चाट लो। इसलिए कि आदमी को पता नहीं कि फैन रजुल अला यदरी फी अय तआम ही बरका, कि कौन से खाने में बरकत है पता नहीं, हाथ में जो लगा है उसी में बरकत होगी, आपको पता नहीं, जो गिर गया है अल्लाह ने बरकत उसी में रखी होगी, उसको उठा के खा लो, हाथ उंगलियों को अच्छी तरह साफ कर लो, इस तरह से ये होना चाहिए। इसलिए कि शैतान इंसान के ताक में बैठा रहता है, ताक में, हर काम में, खाते वक्त भी आता, सोते वक्त भी आता, पीते वक्त भी आता। और आमतौर से हम लोग बच्चों को सिखाते खाने से पहले की दुआ, बच्चा सोचता है कि खाने से पहले पढ़ना, पीने से पहले, पीने से पहले क्या पढ़ना है, हाँ बच्चे परेशान होते हैं भाई, खाने से पहले भी बिस्मिल्लाह बोलना, पीने से पहले भी बोलना है, खाने के बाद भी जो दुआ पढ़ना है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अतअमनि हाज़ा व रज़क़नी मिन ग़ैरि हौलिन मिन्नि वला क़ुव्वा, ये दुआ सही है, वो जो सकाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन, वो रिवायत से ऑथेंटिक नहीं है। अब पीने के बाद भी दुआ पढ़ो, पीने के बाद भी दुआ पढ़ो, तो खाना और पीना दोनों के बाद ये दुआ पढ़ना है। तो खाने से पहले इंसान के खाते पीते वक्त भी आके शैतान बैठ जाता है, बैठ जाता है, अब देखता बिस्मिल्लाह नहीं पढ़े आपके साथ खाना शुरू करता है, बिस्मिल्लाह पढ़े खाना गिर गया है उठा के खाना शुरू करता है, उसको आप अपने लिए इस्तेमाल करो। नबी ने फरमाया शैतान के लिए मत छोड़ा करो, और याद रखो कि बर्तन उठाने से पहले अच्छी तरह से साफ कर लो, उसको चाट लिया करो, बर्तन को भी अच्छी तरह से साफ करके चाट लिया करो, बर्तन में मत छोड़ो। आज हम लोग बताइए कि दावतों में, देगचियों में कितना खाना छोड़ देते हैं, हाँ नीचे के खुरचन के साथ कितना खाना छोड़ देते, कितना बचा देते, हाँ अगर वो जल गया है मत खाया करो। कुछ लोग क्या करते, जला हुआ खाना खाते हैं, वो नुकसान हो सकता है आपके जिस्म के लिए, जल गया है खाने के काबिल नहीं मत खाया करो, क्योंकि नबी की भी हदीस से याद रखो, नबी ने फरमाया कि जानवर या जो भी खाने पीने की चीज़ तंदुरुस्त है, फ्रेश है, खाया करो, सवारी भी करो तंदुरुस्त जानवर पर करो, बीमार जानवर को मत लाया करो, और बीमार जानवर का गोश्त भी मत खाया करो। हाँ लेकिन हमारा मामला क्या है, मछली सड़ गई है मुस्लिम मोहल्ले में जाओ बिक जाएगी, हाँ ये हालत है हमारी। हमारे नबी ने फरमाया ना, पूरी तरह से क्या हो गया, उतर गया है टमाटर, पूरा सड़ गया है कोई भी चीज़, फल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो भी हो सड़ गया, मुस्लिम मोहल्ले में लेकर जाओ बिक जाएगा। कम खाओ, क्वालिटी वाला खाया करो भाई, हाँ
आप सोचते हो कि भाई ये आप लेकर गए 10 रुपये केजी है, वही क्वालिटी वाली चीज़ जो आपको मिलेगी 30-40 रुपये वाले केजी है, ये 10 रुपये वाली ले लिया, आधा गया आधा खराब हो गया, और उसके बाद अब 50 रुपये वाले केजी लिए तो आपको सॉलिड मिलेगा। ज़्यादा खाने के बजाय कम खाया करो, हमारी सोच बदल गई है। देखो सोच, कम इस्तेमाल करो, क्वालिटी की चीज इस्तेमाल किया करो। नबी ने फरमाया कि साफ करके अच्छी तरह से, क्योंकि खाने के आखिरी दाने में भी बरकत हो सकती है। तो खाने के मुताल्लिक के चंद बातें थी, हमें इन बातों का याद रखना चाहिए। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कई सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा हमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम मुहम्मद।